बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ये लेक्सस ES 350 है, 2014 मॉडल। तो ये गाड़ी आई है ना मेरे पास। कस्टमर कंप्लेन कि सुबह सुबह स्टार्ट करते हैं ना तो थोड़ा लेट स्टार्ट होता है, पहले जैसा स्टार्ट नहीं हो रहा है। और ये गाड़ी भी बराबर होती नहीं है, जैसे पिकअप उकअप पे मैं बोलता है वो बराबर गाड़ी मतलब बराबर चल नहीं रही है। ठीक है, तो अभी मैं स्टार्ट करके देख रहा हूँ, स्टार्ट तो हो रहा है पर वो बोल रहा है कि सिर्फ सुबह सुबह ही होता है। सुबह सुबह जब गाड़ी ठंडी होती है ना तब होती है। ठीक है, ये इसका मसला है। जिसको पहले मैं कंप्यूटर चेक करूँगा, ठीक है ना। कंप्यूटर चेक करता हूँ फिर क्या प्रॉब्लम है, फिर उसी हिसाब से काम करेंगे। ठीक है, कोई कोड आ रहा है कि नहीं आ रहा है पहले चेक कर लेता हूँ मैं। इसलिए ठोक के कर देता हूँ। अब इसमें टाइम लगेगा, इसको पुश करता हूँ मैं। इसको ओके कर रहा हूँ, देखता हूँ क्या क्या कोड आ रहा है। OBD में नॉर्मल कोड आ गया है। इंजन कंट्रोल मॉडल में इसका 6 कोड आ रहा है, जिसमें से 3 करंट है, 3 हिस्ट्री में है। तो पहला कोड जो आ रहा है P1603 इंजन स्टॉल हिस्ट्री का आ रहा है, और दूसरा है P1604 स्टार्टबिलिटी माल फंक्शन आ रहा है, और तीसरा जो आ रहा है P1605 रफ आइडलिंग का आ रहा है। मतलब कि इसका 3 करंट 3 इसका हिस्ट्री में आ रहा है, मतलब 3 दोनों सेम सेम डबल डबल कोड आ रहा है। ठीक है ना, तो ये रफ राइटिंग का जो कोड आ रहा है ना, तो इसका टोटल बॉडी चेक करेंगे। ठीक है ना, क्योंकि टोटल बॉडी में कचरा ज़्यादा होने से ऐसा कोड आता है। तो इसको चेक करता हूँ मैं, टोटल बॉडी देखेंगे इसमें कितना कचरा है, क्योंकि उसके अंदर वो पूरा कचरा है ना, तो जो गैप होना चाहिए ना वो गैप ब्लॉक हो जाएगा ना, तो भी सुबह सुबह स्टार्ट करने में है ना थोड़ा सा लेट से स्टार्ट होता है, और फिर गाड़ी भी बराबर रहती नहीं है आइडलिंग में। जैसे गाड़ी आप स्टार्ट किया ना सुबह सुबह तो भी बराबर रहेगी नहीं, थोड़ा सा मिसफायर जैसा रहता है। ठीक है, तो इसे का कोड आ रहा है, तो इसको मैं देखता हूँ पहले, और टोटल बॉडी खोलता हूँ इसको, फिर चेक करता हूँ, फिर आपके साथ शेयर करता हूँ। अच्छा, टोटल बॉडी में बहुत सारा कचरा है, देख रहे हैं, आपको दिख रहा होगा। इसका साइड में देखिए कितना कचरा है। देख रहे हैं, पूरा काला काला हो रखा है। इसके लिए वैसे वो रफ लाइटिंग का जो कोड है ना वो कोड आ रहा है। ठीक है ना, ये पूरा साइड में पूरा ब्लॉक हो रखा है, जिसकी वजह से है ना वो आइडलिंग में वो हवा अंदर नहीं जा रहा है। ठीक है ना, तो इसको पहले मैं क्लीन करता हूँ, क्लीन करके फिर आपको दिखाता हूँ। पूरा बॉडी क्लीन हो गया। अभी देख सकते हैं इसमें आपको गैप दिख रहा होगा, देख रहा है आर पार गैप दिख रहा है ना इसके अंदर। पहले क्या था, वो गैप ही नहीं था, पूरा ब्लॉक की वजह से वो गैप नहीं था। इधर से भी देख सकते हैं, आपको ऐसे भी दिखा देख रहे हैं, पहले कितना वो ब्लैक ब्लैक बैठा हुआ था, देख रहे हैं एकदम बराबर क्लीन है, देख सकते हैं। तो इसको फिक्स करता हूँ, उसके बाद फिर RPM देखेंगे इसका, नहीं तो फिर इसको क्या है ना वो रिसेट करना पड़ेगा। ठीक है, कोड को क्लियर करता हूँ, पुराना वाला जो कोड था अपना पूरा नॉर्मल नॉर्मल आ रहा है भाई। ठीक है, क्लियर कर दिया हूँ। अब इसको स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, अभी थोड़ा जल्दी स्टार्ट हो गया, पहले क्या था ना थोड़ा टाइम लेके स्टार्ट होता था, और रफ लाइटिंग आ रहा था ना, वो गाड़ी लॉन्ग स्टार्ट होने की वजह से है ना वो छोटा मोटे में कचरा था ना, हवा नहीं जाने की वजह से थोड़ा सा लेट स्टार्ट होता था, हल्का सा लॉन्ग स्टार्ट होता था। अभी ये देखना है कि RPM नीचे आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि वो टोटल बॉडी खोला है ना तो उसका जो एडजस्टमेंट होता है ना वो हिल जाता है। पर ये यूरोपियन गाड़ी है तो इसमें क्या होता है ना, इसमें ऑप्शन नहीं दिया होगा, फिर भी देखता हूँ, क्योंकि इसका जो बैटरी वायर है ना वो निकालना पड़ता है 10 सेकेंड के लिए, फिर जाके वो अलाइनमेंट हो जाता है बराबर, इसमें दिया हुआ है। कैसे कैसे टोयोटा में जो होता है ना यूरोपियन गाड़ी उसमें नहीं दिया रहता है, पर इसमें दिया है। रनिंग वाल है ना, ये दिया हुआ है। एक बार इसको रनिंग वाल कर देता हूँ, क्योंकि इसका RPM नीचे आया नहीं है, क्योंकि गर्म होने पर वो नीचे आ जाता है। ठीक है, इसको रिसेट करता हूँ।
अपना रिसेट हो गया है। एक बार फिर एडिट फॉल कोड भी करता हूँ, नो DTC है, ऑफ करके अब इसको स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा सा हॉट होएगा ना तो ही नीचे आता है। ठीक है ना, अपना जो प्रॉब्लम था ना अल्हम्दुलिल्लाह वो क्लियर हो गया है। तो चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।